औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। SSE इलेक्ट्रॉनिक्स चैनल में खुशामदीद जी। हमारे पास है एक चाइना का 20 एम्पेयर श्योर कंपनी का जो चार्जर आया है जी, मेड इन चाइना। ये देखें, श्योर असल है जी। तो इसको आज हम देखेंगे कि इसमें क्या फॉल्ट है और इसको कैसे रिपेयर करना है। तो सबसे पहले इसको करते हैं चेक। सप्लाई को हम 220 वोल्ट से कनेक्ट करते हैं जी। देखते हैं जी, हमारी 220 वोल्ट की लीड है सीरीज में लगाई हुई। तो इसको चेक करते हैं जी कि ये क्या करती है। ये सप्लाई की लीड है, इसको इससे लगाते हैं जी। ये हमने लगा दिया जी और बटन भी हमने ऑन किया। ये देखें, कोई LED वगैरह ग्लो नहीं कर रही, तो मतलब ये ख़राब है जी। इसको जल्दी से खोलते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। सप्लाई को हमने खोल लिया जी। तो जो इसकी है जी, इसी 220 थोड़ी हमने कनेक्ट कर दी है। इसका फ्यूज़ जला हुआ है, तो इसको अब चेक करते हैं जी कि फ्यूज़ ही जला हुआ है, जहाँ सप्लाई जो है वो आगे से जल गई है। तो हम इस फ्यूज़ को ट्रैक्ट करेंगे जी इस नो प्लास के साथ। तो आपको दिखाते हैं जैसे हम ट्रैक्ट करते हैं। तो नीचे ये देखें, हमने स्विच लगाई हुई है। तो ये ट्रैक्ट करते हैं, ये बल्ब जो है 100 वाट का फुल जल रहा है। इसका मतलब है ये आगे से शॉर्ट है जी। ये देखें, तो इसको हम मज़ीद खोलते हैं जी, इस सर्किट के बाहर निकालते हैं। सप्लाई को हमने खोल लिया जी, इसको साफ भी कर लिया ब्रश से। तो अब मल्टीमीटर से हम चेक करते हैं जिसमें क्या जला है, क्या ख़राब हो गया, इसमें क्यों चल गई है। तो हम इधर से शुरू करते हैं जी। ये जो हमारा मेन AC की सप्लाई जाती है, इधर से शुरू करते हैं जी। तो सबसे पहले तो ये देखें, हमारी इसकी लगी, ये हमारा फ्यूज़ है, ये कंटिन्यूटी नहीं हिलता आ रहा है जी, जल गया है जी। कंटिन्यूटी आनी चाहिए। इसके बाद एक इधर लगी हुई है जैसे हमारी मेन, ये लगा हुआ है NTC। अब ज़रा NTC 5D13, ये एक थर्मिस्टर होता है, इसमें कंटिन्यूटी आनी चाहिए। ये देखें जा रही है जो, ठीक है। इसके आगे जो हमारी कॉयल लगी होती है जी, हमारी कॉयल भी ठीक है जी। ये वाली जो कॉयल लगी है, आपको नज़र आ रही होगी ये कॉयल। उसके आगे जी लगे हैं हमारे डायोड, जो कि AC को DC में कन्वर्ट करते हैं। डायोड ब्रिज होती है, इसको चेक करते हैं। ये देखें जी, हमारा डायोड शॉर्ट हो गया है। ये भी शॉर्ट बता रहे हैं जी, क्योंकि ये देखें, ये हमारा डायोड ये शॉर्ट है जी। ये देखें, ये शॉर्ट बता रहे हैं डायोड हमारे। तो इसके आगे जो होता है ये भी शॉर्ट होगा, क्योंकि तो इसके आगे ये सप्लाई हमारी, ये हमारे ट्रांसफर भी शॉर्ट है जी। जो मेन ट्रांसफर लगे होते हैं हमारे सप्लाई के लिए, ये देखें, ये भी शॉर्ट हैं। तो अब इनको बाहर निकालते हैं जी। तो फिर इसको देखते हैं। सबसे पहले ये डायोड को निकालते हैं जी, ये शॉर्ट बता रहे हैं। बात इनमें से एक डायोड शॉर्ट होता है जी, तो दोनों शॉर्ट बताता है। तो इसको निकालते हैं बाहर, फिर देखते हैं जी एक शॉर्ट है कि दोनों शॉर्ट हैं। डायोड एक निकाल लिया जी हमने, इसको चेक करते हैं जी। तो क्या ये शॉर्ट है, तो दूसरे वाला जो सर्किट में वो शॉर्ट है, ये दोनों शॉर्ट हैं। तो इसको देखते हैं जी, ये बिल्कुल ठीक है जी। इधर से चेक करते हैं, तो ये ठीक है जी। जो सर्किट में लगा है वो शॉर्ट है, तो उसको बाहर निकालते हैं जी।
ये डायोड हमने निकाला जी दूसरे वाला, तो इसको चेक करते हैं। जब ये देखें जी शॉर्ट बता रहा है जी, ये ख़राब है। ये हम सभी कंपोनेंट्स को निकालते हैं जी। ये जो है जी स्ट्रेट ट्रांजिस्टर लगे होते हैं जी, इनको बाहर निकालते हैं जी। ये कंपोनेंट्स हमने इसके जो ट्रांजिस्टर हैं जी ये बाहर लगा लिया हमने। आपको नजर आ रहा होगा जिन नंबर इसका 13 एम्पियर, इनको नंबर है ट्रांजिस्टर का, आपको नजर आ रहा होगा जी 13 एम्पियर। तो हम दोनों को चेक करते हैं जी, बारी बारी चेक करेंगे इन दोनों को। तो जी दोनों जले हुए हैं जी, ये भी जला हुआ है और ये भी जला हुआ है। इनको रिलीज करना पड़ेगा हमको। अब हम डिस्टेंस चेक करते हैं। डिस्टेंस जो लगी होती हैं जो ट्रांजिस्टर के साथ, जी वाली 1 के है, इसको चेक करते हैं जी। ठीक है जी 47 ओम, ठीक है 1 के और 47, ये डिस्टेंस है भी ठीक है जी हमारी। तो फिर हम ये जो इसके हैं जी रेक्टिफायर डायोड ये चेंज करेंगे, और ये जो हैं इसके ट्रांजिस्टर ये चेंज करेंगे। तो फिर हम जी देखते हैं जी। तो सबसे पहले ये हम अपने जो प्रिंट के जो होल हैं जी, जो हमारे ट्रांजिस्टर हमारे लगने हैं, इनको हम साफ़ करते हैं जी। सोल्डर को बाहर निकालते हैं सकर सोल्डर की मदद से। इनको साफ़ करने का मकसद ये है, जो हमारे ट्रांजिस्टर है जो इजीली लग जाते हैं, तो प्रिंट जो है ख़राब नहीं होता हमारे सर्किट का। तो ये हमारा जो है जी प्रिंट हो गया जी साफ इधर वाला, और ये जहाँ पर रेक्टिफायर लगने हैं जिसको साफ़ कर लेते हैं। इसको भी हमने साफ़ कर लिया जी। अब हम इसमें जो कंपोनेंट्स हैं ये लगाते हैं जी। ये है हमारा ट्रांजिस्टर जी, ये हमारा डायोड, ये दूसरा डायोड इसका, तो ये इसका फ्यूज़ है जी ये वाला। तो ये हम लगाएंगे इंशाल्लाह, तो हमारा चार्जर ये चले पड़ेगा इंशाल्लाह ताला के करम से। तो कंपोनेंट्स को लगाते हैं जी कार्ड में। तो कंपोनेंट्स में कार्ड में लगाते हुए जी इसकी जो होती है जी पोलैरिटी का ख्याल रखें, डायोड की पोलैरिटी का ख्याल रखें जी, क्योंकि अगर उल्ट पोलैरिटी में लगाएंगे तो आपका डायोड है वो फट सकता है, तो आपका चार्जर भी मज़ीद जल सकता है जी। ये देखें जी ये वाला डायोड लगा रहे हैं जी इस तरफ। ये हमने लगा दिया जी। दूसरे वाला डायोड है जी, इसको भी हम लगाते हैं जी।
जो डायोड हमने लगा दिया जी। इसको बस ऑर्डर करते हैं जी। जी मैंने सोल्डर कर लिया जी। अब हम ट्रांसफर लगाते हैं जी। तो ट्रांसफर लगाने से पहले जी हमने इस कोयल को चेक किया है जी। जो हमारी जो इंडक्शन कोयल होती है जी, जब आपको नज़र आ रहा होगा जी भी जली हुई है जी। ये देखिए ब्लैक हो गई है। इसको भी चेंज करते हैं जी। तो इसकी जगह नहीं लगाते हैं। तो इस कोयल को निकालते हैं जी। इस कोयल में फॉल्ट ये था कि ये जब हम स्विच लगाते हैं तो ये बहुत ज़्यादा आवाज़ करती है, स्पार्क करती है। ये देखें जल गई है। तो ये देखें इसकी जगह पे हम ये कोयल लगाएंगे। इसको लगाते हैं जी। अब कोयल को हमने लगा लिया जी। हम इसको सोल्डर करते हैं। हमारी कोयल लग गई है जी। कोयल नहीं लगा दी हमने। अब इसमें ट्रांसफर लगाते हैं जी, जो न्यू हमारे पास है। ट्रांसफर हमने लगा दिए हैं जी। इसका सोल्डर करते हैं। सोल्डर हमने कर दिया ट्रांसफर को। तो इसकी जो पिन है जो बाहर वो ज़्यादा है, इसको काट देते हैं। और ट्रांसफर हमने लगा दिए हैं। जब इस चार्जर को चेक करते हैं जी कि हमारा चार्जर ऑन हुआ कि नहीं। तो इसकी जो सप्लाई वाली लीड है जी, AC वाली जी, हम लगाते हैं इसमें। जो हमने लगाई और आपको नज़र होगा जी हमारी बत्ती जो ग्लो कर रही है जी। इंशाल्लाह हमारा चार्जर हो गया ठीक। इसके वोल्टेज को चेक करते हैं जी कितने वोल्टेज दे रहा है। जो यहाँ से पलट कर हम देखेंगे इसके वोल्टेज को जी। तो मीटर को हमने DC रेंज पर रख लिया है, सिलेक्ट कर लिया। तो अब इसके वोल्टेज चेक करते हैं जी। हम आपको दिखाते हैं ये हमें कितने वोल्टेज दे रहा है जी। ये देखें 12.93 वोल्टेज हमारे पास आ रहे हैं जी। तो अब इसको फिट करते हैं चार्जर को। तो हम अपने चार्जर पे लोड लगा के देखते हैं जी कि लोड में हमारा चार्जर क्या करता है, ऑन करता है लोड को नहीं करता। ये हमारे पास एक 6 एम्पीयर का बल्ब है जी। देखें जी इजीली काम कर रहा है जी बल्ब हमारा। तो हमारा चार्जर ठीक है जी बिल्कुल। हमने चार्जर को जी कनेक्ट कर दिया है जी। हम बैटरी से कनेक्ट करते हैं हमारे चार्जर का। भी देखते हैं हमारा चार्जर जो वो काम कर रहा है जे रही जिसका क्लिप। देखें हमारा चार्जर परफेक्टली काम कर रहा है। इसकी रेड LED ग्लो हो गई है। इसका मीटर भी जो देखें काम कर रहा है जी। इसका फैन भी काम कर रहा है। इसका मीटर फैन और LED दोनों ही ग्लो कर रहे हैं। ये हमारा चार्जर होगा बिल्कुल ओके। तो मज़ीद अच्छी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें जी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर और कमेंट करें। और अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।